Hi everyone, I am Vipin Kumar and I welcome you all to this lecture of steady flow energy equation. Now in one of the last lectures I have discussed about the first law of thermodynamics for closed system specifically. Now this is one step ahead in that first law of thermodynamics discussion and it is based on open system. So first law of thermodynamics for open system is also alternatively called a steady flow energy equation, or we have another method which is called as unsteady flow energy method. Okay, now in this lecture we are only going to focus on steady flow energy equation, right? And before we move ahead, let me just recommend you, if you have any doubts regarding basic and applied thermodynamics, heat transfer, any questions regarding gate, PSUs and or anything, you can join my Telegram channel and directly connect with me, directly ask what are your questions in the group. So before we move ahead into the lecture, let me just briefly introduce myself. So I have around 5+ years of teaching experience. I have done my M.Tech from IIT Kharagpur. I have done my MSc from Politecnico di Milano. And cumulatively, I have around 3.5 years of industry as well as research experience as well, and few research publications. And as you can see, my area of expertise is basic or applied thermodynamics and heat transfer. Chal, let's move ahead into the lecture. Now this diagram you have also shown in my last lecture where we discussed first law of thermodynamics for closed system. So there we focused on this, and what did we define? We defined that first law for a cycle for closed system, I am specifically talking about closed cycle ke liye kya hota hai? Summation of W is equals to summation of Q. और process के लिए क्या होता है ये? Process के लिए होता है dQ is equals to dU plus dW. ये equations हमने closed system के लिए define की थी. Some assumptions were taken. Now let us move ahead to open system. Open system में there are two kind of problems that we can have, steady flow and unsteady flow. I hope that you all understand the difference between steady and unsteady flow. Okay, so today we are going to focus on this, and in the next lecture I will be focusing on unsteady flow. Now steady flow kya hota hai ye hum ek second baad dekhenge, theek hai, lekin you have to understand that it is derived from the first law of thermodynamics. Okay, hamari general equation lagegi yahan pe kya? Energy in is equals to energy out plus energy stored. यही equation काम करती है आपकी हमेशा, system भी आप कह सकते हो, ठीक है? ये equation आपकी काम करती है, आप चाहे closed system के लिए जाओ या open system के लिए जाओ, basic equation यही है. आप you will step ahead from there only. Okay, चलो. Now let us see what is steady flow. So steady flow means the mass and energy across the control volume are constant. Basically, if you have any volume, whatever mass is going in, whatever mass is going out, they are equal. Okay. So for example, some mass is going in and some mass is going out. If it is a steady flow, then whatever mass will go in, the same mass will go out. Same thing happens, same thing is applicable for energy. Whatever energy is going in the form of heat, in the form of work, the amount of energy that is going in will be equal to amount of energy that is going out. Okay, तो देखो दो चीजें यहां पे आपको क्लियर करनी है. पहली बात, स्टेडी फ्लो जब इक्वेशन की हम बात करेंगे तो दो चीजों की हम बात करते हैं. क्या? पहली तो है हमारा ओपन सिस्टम. कैसा सिस्टम है हमारा ओपन सिस्टम? तो ओपन सिस्टम है मतलब मास फ्लो रेट इन इज इक्वल टू मास फ्लो रेट आउट एंड इट इज नॉट इक्वल टू जीरो. ठीक है, इसे भी आप लगा लो, इट इज नॉट इक्वल टू मास फ्लो रेट एंड इट इज इक्वल. सो दैट मींस मास फ्लो रेट इज हैपनिंग, मास इज क्लोजिंग द बाउंड्री, इट इज नॉट जीरो. मास फ्लो रेट अक्रॉस द बाउंड्री इज नॉन जीरो. कुछ मास फ्लो हो रहा है बाउंड्री के थ्रू. ठीक है, अब दूसरी बात क्या हुई? सेकंड थिंग इज स्टेडी फ्लो. तो जब हम स्टेडी फ्लो की बात करेंगे
तो ये जो मास अंदर जा रहा है और जो मास बाहर जा रहा है, दैट मीन्स मास इन विल बी इक्वल टू मास आउट, ये आपकी मास कंजर्वेशन इक्वेशन हो गई। और सिमिलरली एनर्जी इन विल बी इक्वल टू एनर्जी आउट, यानी कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात ये है कि द चेंज इन मास इनसाइड द सिस्टम विल बी इक्वल टू जीरो एंड चेंज इन एनर्जी इनसाइड द सिस्टम विल बी इक्वल टू जीरो। देयर इज नो एक्यूमुलेशन ऑफ मास और एनर्जी इनसाइड द सिस्टम। ये बात समझ में आ गई? जब भी स्टेडी फ्लो की बात करोगे, अनस्टेडी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, स्टेडी फ्लो की, जब भी स्टेडी फ्लो की बात करोगे, मास चेंज ऑफ मास इनसाइड द सिस्टम और चेंज ऑफ एनर्जी इनसाइड द सिस्टम विल बी इक्वल टू जीरो। और ये कब होगा? अगर आप लगा दो अपनी, अगर आप अपनी एनर्जी कंजर्वेशन इक्वेशन लगा दो, मास इन इज इक्वल्स टू मास, वो एनर्जी इन इज इक्वल्स टू एनर्जी आउट प्लस चेंज ऑफ एनर्जी इनसाइड द सिस्टम। अगर मैं इस इक्वेशन की बात करूं और मैं कह रहा हूं कि दिस इक्वल्स टू दिस है, तो ये कब होगा? जब ये जीरो है। या इसे आप उल्टा भी कह सकते हो, यू कैन ऑल्सो से इट कन्वर्सिवली, क्या कि अगर रेट ऑफ चेंज ऑफ एनर्जी इनसाइड द सिस्टम इज जीरो और एक्यूमुलेशन ऑफ एनर्जी इनसाइड द सिस्टम इज जीरो, तो एनर्जी इन विल बी इक्वल टू एनर्जी आउट, किसी भी तरीके से आप कह सकते हो। या फिर कह दो कि एनर्जी जितनी इन है उतनी ही आउट है, दैट मीन्स देर इज नो एनर्जी स्टोर्ड इनसाइड द सिस्टम। ठीक है, आप एक बकेट ले लो, पानी की बाल्टी ले लो, बकेट ले लो, उसमें जितना पानी डाल रहे हो उतना ही निकाल रहे हो, तो जितना मास इन है उतना ही मास आउट है, तो उसके अंदर इस देर एन एक्यूमुलेशन, नो खाली रहेगी वो, अगर वो खाली थी तो, या अगर थोड़ी भरी हुई थी तो उतनी ही भरी रहेगी। सिमिलरली एनर्जी की बात है, ठीक है, कि जितनी एनर्जी आप दे रहे हो उतनी ही बाहर आ रही है, यानी कि सिस्टम के अंदर देर इज नो एक्यूमुलेशन ऑफ एनर्जी, ना एनर्जी बढ़ रही है ना एनर्जी घट रही है, वेरी सिंपल। ओके, ये होता है स्टेडी फ्लो, इसे सिंपल शब्दों में मैंने आपको समझा दिया है। तो अब हम लगा देते हैं अपना फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स फॉर अ ओपन सिस्टम, ठीक है। और जब मैं मान रहा हूं कि स्टेडी फ्लो है, तो यानी कि ये कंडीशन मास फ्लो रेट इन इज इक्वल्स टू मास फ्लो रेट आउट, ये वैलिड होगी, और चेंज ऑफ मास इनसाइड द सिस्टम इज इक्वल्स टू जीरो होगा, ये कंडीशन पक्की है। दूसरी कंडीशन क्या है? एनर्जी इन विल बी इक्वल टू एनर्जी आउट एंड देयरफॉर चेंज ऑफ एनर्जी इनसाइड द सिस्टम विल बी इक्वल टू जीरो, यानी कि सिस्टम के अंदर कोई एनर्जी स्टोर नहीं हो रही है, ना ही सिस्टम से जा रही है ना ही सिस्टम में आ रही है। तो जब सिस्टम में ना जा रही है ना आ रही है, तो ये आपका हो गया जीरो, ये आपका हो गया जीरो। तो अब मेरे पास इक्वेशन क्या बची? मेरे पास इक्वेशन बची एनर्जी इन इज इक्वल्स टू एनर्जी आउट, सिंपल। अब देखो क्या एनर्जी जा रही है इस सिस्टम में। मैं ये मान रहा हूं, आई एम एज्यूमिंग कि हीट इज गिवन टू द सिस्टम एंड वर्क इज गिवन आउट बाय द सिस्टम, क्योंकि ये मुझे कहता है कि वर्क गिवन आउट ऑफ सिस्टम पॉजिटिव है और हीट गिवन टू द सिस्टम पॉजिटिव है, इसलिए मैं मान रहा हूं। इसके अपोजिट भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि हीट जा रही हो, तो आप इसे नेगेटिव ले लोगे क्यों इनको, बस सिंपल इतना, इतनी सी बात है। अगर वर्क अंदर आ रहा है तो वर्क नेगेटिव हो जाएगा, एज सिंपल एज दैट। ओके, तो अभी मैं अपनी कन्वीनियंस के लिए मान रहा हूं कि क्यू इज गिवन टू द सिस्टम एंड वर्क इज गिवन आउट ऑफ द सिस्टम, ठीक है, सिंपल। चलो अब देखो एक एनर्जी कहां से जा रही है, देखो एक कुछ मास ही अंदर जा रहा है, छोटा छोटा सा मास, और ये कुछ एनर्जी लेके जा रहा है, ठीक है। तो मुझे मैं अब एनर्जी कैसे जा रही है, देखो एक एनर्जी जा रही है मास के साथ, मास इन एनर्जी इन, और एक कैसे जा रही है क्यू डॉट इन, क्यू डॉट इन, ठीक है। और बाहर कैसे जा रहा है, देखो कुछ मास जो बाहर जा रहा है आपका, वो भी कुछ मास एनर्जी लेके जा रहा है प्लस वर्क आउटपुट, वर्क आउटपुट। तो ये क्या है,
ये है मास फ्लो रेट। इन ये क्या है? स्पेसिफिक एनर्जी। इन और सिमिलरली ये है आपका मास फ्लो रेट आउट, और ये है आपका स्पेसिफिक एनर्जी आउट। ये तो हमें सबको पता है हीट एंटरिंग, हीट इन, और ये भी हमें सबको पता है वर्क आउटपुट। ठीक है, तो ये इक्वेशन मुझे मिल गई। लिख लूं मैं ये इक्वेशन, क्या इक्वेशन लिख लूं? एम डॉट आई ई आई प्लस क्यू डॉट इन इज इक्वल्स टू एम डॉट एग्जिट ई एग्जिट प्लस वर्क आउटपुट। ठीक है, चलो अब देखो एक बात बहुत सिंपल है। जब भी मैंने आपको ये बात पहले भी बताई है कि एनर्जी स्टोर्ड कौन कौन सी हो सकती है, इंटरनल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, इस इन फॉर्म में। अगर आपके पास मास है, अगर कहीं भी मास है, तो इट कैन स्टोर एनर्जी इन फॉर्म ऑफ इंटरनल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी। और एनर्जी ट्रांसफर किस फॉर्म में होती है? हीट या वर्क की फॉर्म में। इसलिए एनर्जी इन स्टोरेज इज कॉल्ड इंटरनल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी। एनर्जी इन ट्रांजिट इज कॉल्ड हीट एनर्जी, वर्क एनर्जी। ठीक है, तो अगर कोई भी मास है वो एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर करेगा? ये देखो, अगर मेरे पास एक मास अंदर जा रहा है तो इस मास के पास कुछ एनर्जी होगी, इंटरनल एनर्जी, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी, प्लस पोटेंशियल एनर्जी। राइट, ये हो गई एनर्जी। अब बता दो, हीट भी जा रही है मेरे अंदर, हीट में मैं उसे ले लेता हूं नॉर्मल उससे, है ना, प्लस क्यू डॉट इन इज इक्वल्स टू। अब सिमिलरली ये जो मास जा रहा है बाहर, अब क्योंकि मास जा रहा है तो मास अपने साथ कुछ एनर्जी भी लेके जा रहा होगा बाहर। जैसे ही ये मास अंदर आ रहा है, ये अपने साथ कुछ एनर्जी लेके आ रहा है। कितनी एनर्जी? ये वाली एनर्जी अपने साथ लेके आ रहा है। ऐसे ही जब ये मास बाहर जा रहा है, व्हेन दिस मास इज गोइंग आउट, इट इज टेकिंग सम एनर्जी आउट विद इट, ओके, इज इक्वल्स टू एम डॉट ई। क्या एनर्जी लेके जा रहा है बाहर? यू एग्जिट प्लस वी एग्जिट बाई टू प्लस जी जेड एग्जिट, ये वाली एनर्जी बाहर लेके जा रहा है। सो दिस इज एनर्जी दैट इज गोइंग आउट विद द मास, ओके। और क्या है अब हमारे पास? वर्क आउटपुट। वर्क आउटपुट, अब देखो टोटल वर्क आउट जो हो रहा है वो तीन चीजों से हो रहा है। कैसे भाई? एक, जब ये मास सिस्टम के अंदर जा रहा है तो ये इस बाउंड्री को पुश करेगा। अब जब बाउंड्री को पुश करेगा तो बाउंड्री चेंज होगी या नहीं? जब बाउंड्री चेंज होगी तो देर इज सम वर्क ऑन द सिस्टम विच इज माइनस पी वन वी वन। इट इज वर्क डन बाय द मास ऑन द सिस्टम। ऐसे ही जब ये मास बाहर जा रहा है तो ये बाउंड्री को बाहर की तरफ को पुश करेगा, तो इट इज वर्क डन बाय द सिस्टम। और ये कौन कर रहा है? जो मास बाहर जा रहा है वो। तो ये प्लस पी टू वी टू। ठीक है, अब इस जो फ्लूइड, यहां पे कुछ मास है अंदर सिस्टम के, ये भी कुछ वर्क कर सकता है, तो उसे हम कहते हैं मास वर्क डन बाय द कंट्रोल वॉल्यूम। वर्क डन बाय द कंट्रोल वॉल्यूम, जो टोटल वर्क है यहां पे, इट इज पी वन वी वन को मैं पी आई वी आई लिख देता हूं माइनस का, ठीक है, प्लस पी एग्जिट वी एग्जिट, और क्या बाहर जा रहा है? ऑफ कंट्रोल वॉल्यूम, ऐसा हो रहा है यहां पे। ठीक है, चलो अब फटाफट से
मैं इस पी आई वी आई को यहां पे ऐड कर देता हूं, यू आई इधर लाया हूं दूसरी तरफ तो पॉजिटिव हो जाएगा प्लस पी आई। अब देखो यहां पे है कैपिटल वी आई लेकिन यहां मैं लिखूंगा स्मॉल वी आई, क्यों? क्योंकि मास बाहर है, मास बाहर है तो स्मॉल वी आई इज इक्वल्स टू कैपिटल वी आई अपॉन मास, स्पेसिफिक वॉल्यूम वी ऑल नो दिस राइट, प्लस वी वन स्क्वायर बाई टू प्लस जी जेड आई प्लस क्यू डॉट इन इज इक्वल्स टू एम डॉट ई यू ई प्लस पी ई वी ई प्लस वी एग्जिट प्लस जी जेड ई प्लस वर्क ऑफ कंट्रोल वॉल्यूम, सिंपल। अब ये क्या होता है, क्या होता है ये एंथैल्पी इज इक्वल्स टू यू प्लस पी वी, तो लिख दो एम डॉट आई एच आई प्लस वी आई स्क्वायर प्लस जी जेड आई प्लस क्यू डॉट इन इज इक्वल्स टू एम डॉट ई एच ई वी ई स्क्वायर जी जेड ई प्लस वर्क डन बाई कंट्रोल वॉल्यूम। यही बेसिकली मेरी इक्वेशन है वॉट्स में, दिस इज माई इक्वेशन विच इज कॉल्ड ए स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन। अब अगर मैं इसे किलोवाट में लिखूंगा तो क्या करूंगा, आई विल हैव टू डिवाइडेड बाई टू थाउजेंड और इसे 1000 से प्लस क्यू डॉट इन बिल्कुल एकदम क्लियर होना चाहिए, कहीं कुछ डाउट शुड नॉट बी देयर, किलोवाट्स ठीक है सिंपल। तो ये मेरी मेन इक्वेशन आ गई विच इज कॉल्ड एज स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन। स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन आ गई या नहीं, सेम इक्वेशन ठीक है। चलो ये आ गई इक्वेशन, अब इसमें हम एजम्पशंस लगा देते हैं। क्या एजम्पशन लगाते हैं भाई, मोस्ट ऑफ द थर्मोडायनामिक, हालांकि नॉट एवरी टाइम बट फॉर मोस्ट ऑफ द केसेस काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी चेंजेस आर नेग्लिजिबल। सो इफ दे आर नेग्लिजिबल यानी कि ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, तो अगर ये वैलिड है, अगेन दिस इज योर जनरल इक्वेशन, इफ दे आर सेइंग दैट काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी इज नेग्लिजिबल, तो फिर आपके पास इक्वेशन आ गई एच आई प्लस क्यू डॉट इन इज इक्वल्स टू एम डॉट ई एच ई प्लस कंट्रोल वॉल्यूम पर, ठीक है। तो आपके पास इक्वेशन ही आ गई। अब हमें एक बात तो पता है, वी आर टॉकिंग अबाउट स्टेडी फ्लो, तो मास फ्लो रेट इन इज इक्वल्स टू मास फ्लो रेट आउट इज इक्वल्स टू एम, तो अगर ये कंडीशन है ही हमारे पास तो क्यों ना मैं इसे क्यू इन इज इक्वल्स टू एम डॉट एच एग्जिट माइनस एच आई इज इक्वल्स प्लस कंट्रोल वॉल्यूम वर्क की फॉर्म में लिख दूं, तो ये मेरे पास आ गया डी एच प्लस वर्क ऑफ कंट्रोल वॉल्यूम, आ गया या नहीं आ गया। सो दिस इज माई, ऐसी एक क्वेश्चन याद है जो मैंने ड्राइव की थी है तुम्हें, वो क्या थी, व्हाट वाज दैट, दैट वाज डी क्यू इज इक्वल्स टू डी यू प्लस डी डब्ल्यू राइट। ये मैंने डिफाइन की थी क्लोज्ड सिस्टम के लिए,
ये मैंने डिफाइन की है ओपन सिस्टम के लिए। तो जब भी कोई आपसे ये पूछ ले कि डीयू और डीएच के बीच में व्हाट इज द डिफरेंस, सो टेल देम दिस इज द एनर्जी कंटेन्ड इन द क्लोज्ड सिस्टम। ये क्लोज सिस्टम के रेस्पेक्ट में काम करता है। और डीएच जो है हमारा, इट इज द एनर्जी कंटेन्ड बाय ओपन सिस्टम। अब सिस्टम के अंदर एनर्जी कैसे कंटेन हो रही है भाई? क्योंकि उसके अंदर मास है। अगर पानी है तो पानी के पास एनर्जी है, अगर एयर है तो एयर के पास एनर्जी है। तो जो भी फ्लूइड है सिस्टम के अंदर, दैट इज स्टोरिंग दिस एंथैल्पी एनर्जी, ओके, इन द फॉर्म ऑफ ओपन सिस्टम अगर है तो डीएच, क्लोज सिस्टम है तो डीयू, सिंपल। ओके, चलो इसके एक दो एप्लीकेशन देख लेते हैं। देखो हमारे पास ये इक्वेशन है। अब जब भी हम टरबाइन की बात करते हैं, टरबाइन क्या होता है भाई? टरबाइन आपका, इट वर्क्स लाइक एन एक्सपेंडर, इट इज एन एक्सपेंडर एक्चुअली। ओके, मास फ्लो रेट आउट, और आपको साथ साथ ये एक वर्क आउटपुट भी दे रहा है, और ये एडियाबैटिक होता है, ठीक है? तो फर्स्ट, चेंज काइनेटिक एनर्जी एंड चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल्स टू जीरो एंड एडियाबैटिक। ओके, तो क्यू इज इक्वल्स टू जीरो। तो क्योंकि ये दोनों कंडीशन लग रही हैं, तो अगर मैं अपनी इस इक्वेशन में लगा दूं ये, तो फिर मेरे पे क्या बचेगा? अगर मैं ये कंडीशन यहां लगा दूं तो मेरे पे बचेगा एम डॉट एच आई इज इक्वल्स टू एम डॉट ई। ई की जरूरत ही नहीं है क्योंकि क्योंकि एम डॉट इन इज इक्वल्स टू एम डॉट आउट इज इक्वल्स टू एम। ओके, कंट्रोल वॉल्यूम। अब ये फ्लूइड सिस्टम के अंदर कितना काम कर रहा है, ये कंट्रोल वॉल्यूम आपको दे देगा, वर्क। तो वर्क डन बाय द टर्बाइन इज इक्वल्स टू मास फ्लो रेट एच ई माइ एच आई माइनस एच। ऐसे आप वर्क, दिस इज द एप्लीकेशन, क्योंकि मोस्ट ऑफ द कॉम्पोनेंट्स इन अ पावर प्लांट, दे आर ओपन सिस्टम्स। कंप्रेसर, कंडेंसर, बॉयलर, टर्बाइन, ऑल आर ओपन सिस्टम्स। ओके, ऐसे अगर आप कंप्रेसर की या पंप की बात करोगे तो उसमें क्या होता है, आपको वर्क देना पड़ता है। ओके, तो ये भी उसमें, ये भी कंडीशन, दोनों कंडीशन लगती हैं। बोथ कंडीशन आर वैलिड इन कंप्रेसर एंड पंप टर्बाइन, ठीक है? तो अब इसमें क्या लगेगा, एम डॉट एच आई इज इक्वल्स टू एम डॉट एच ई प्लस। अब देखो, अगर ये कंप्रेशर है, अगर ये कंप्रेशर है और हमें यहां पे फ्लूइड इन कर रहा है, यहां पे फ्लूइड आउट कर रहा है, तो कंप्रेशर में वी हैव टू कंप्रेस द फ्लूइड। फॉर एग्जाम्पल, पिस्टन यू हैव, तो यू हैव टू पुश द पिस्टन, यू हैव टू गिव द वर्क टू द सिस्टम, यानी कि आपको वर्क देना पड़ेगा, वर्क इनपुट होगा। और हमने यहां पे क्या लिया है, आउटपुट। यहां पे क्या लिया हुआ है, आउटपुट, तो इसलिए आ जाएगा माइनस वर्क ऑफ कंट्रोल वॉल्यूम, माइनस आ जाएगा क्योंकि इट इज वर्क गिवन टू द सिस्टम, ठीक है? तो अब इसे इधर ले आओ, तो वर्क ऑफ कंट्रोल वॉल्यूम और कंप्रेशर, अब इसे मैं कंप्रेशर लिख देता हूं ना, कंप्रेशर इज इक्वल्स टू एम डॉट एच एग्जिट माइनस एच आई, ठीक है? तो ये डिफरेंस समझ लो, यहां पे एच आई माइनस एच ई है, यहां पे एच ई माइनस एच आई है, ठीक है? तो ये आपकी एप्लीकेशन होगी स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन की। और एप्लीकेशन देख लो बॉयलर में। बॉयलर में क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल्स टू जीरो, और देर इज नो वर्क आउटपुट, कोई वर्क नहीं मिल रहा है हमें। क्या होता है बॉयलर में भाई, ये आपका बॉयलर है, आप यहां से हीट दे रहे हो क्यू इन,
और ये जो आपका वाटर जा रहा है, ये जो वाटर जा रहा है, इट इज बॉइल्ड टू स्टीम, सिर्फ हीट दे रहे हो आप, ठीक है। तो अगर आप ये दोनों कंडीशन यहां लगा दोगे तो आपके पास क्या रहेगा, एम डॉट एच आई प्लस क्यू इन इज इक्वल्स टू एम डॉट ई एच ई प्लस, ये हो गया जीरो, क्योंकि वर्क है ही नहीं, वर्क है ही नहीं। तो अब आपका क्यू डॉट इन इन द बॉयलर इज इक्वल्स टू एम एच एग्जिट माइनस एच आई, ऐसे आप हीट निकाल सकते हो आपने कितनी दी है बॉयलर को। अब कंडेंसर में क्या होता है, कंडेंसर में भी सेम चीज होती है, लेकिन कंडेंसर में थोड़ा सा अपोजिट होता है। क्या होता है कंडेंसर में, इफ दिस इज योर कंडेंसर देन स्टीम इज एंटरिंग, यहां पे क्या हो रहा है, स्टीम एंटर कर रही है और वो कंडेंस हो रही है वॉटर में, वॉटर में कंडेंस हो रही है। तो जब वाटर में कंडेंस हो रही है तो इट इज रिजेक्टिंग हीट, क्यू आउट, रिजेक्टिंग हीट, ओके, इन कंडेंसर। बाकी अजम्पशन सेम है। सो नाउ इफ यू अप्लाई दिस कंडीशन यू विल गेट एम डॉट एच आई प्लस, क्या मैं सिस्टम को हीट दे रहा हूं या सिस्टम से हीट बाहर आ रही है, सिस्टम से हीट बाहर आ रही है। तो क्यू इन की जगह यू विल राइट माइनस क्यू, क्योंकि बाहर आ रही है, इन नहीं जा रही है, बाहर, उल्टा, इज इक्वल्स टू एम डॉट एच ई। तो ये हो जाएगा आपका क्यू आउट इज इक्वल्स टू एम डॉट एच आई माइनस एच ई इन अ कंडेंसर, ऐसे निकाल सकते हो आप, सिंपल, राइट। एक दो एप्लीकेशन और देख लो, देन वी क्लोज। अब ये नोजल में क्या होता है, नोजल में क्या होता है, देखो वी कैन नेगलेक्ट पोटेंशियल काइनेटिक, नोजल का काम ही क्या है, टू इंक्रीज काइनेटिक एनर्जी। तो मैं क्या मान लेता हूं, मैं मान लेता हूं कि वी इन, जैसे ये मेरी अगर नोजल है, ये वी इन है, ये वी एग्जिट है, तो मैं ये मान लेता हूं वी इन इज मच लेस देन वी एग्जिट, ठीक है। तो अब मैं क्या निगलेक्ट कर सकता हूं, देखो वी आई कैन बी नेगलेक्टेड, ऊपर से मैं ये एडियाबेटिक कह रहा हूं तो क्यू इन भी जीरो हो गया, और कोई वर्क भी नहीं मिल रहा है तो वर्क आउटपुट भी जीरो हो गया। तो जब मैं ये लगाऊंगा अपने सिस्टम में, जब मैं ये एजम्पशंस लगाऊंगा यहां पे, तो व्हाट विल आई गेट, एम डॉट एच आई इज इक्वल्स टू एम डॉट एच ई प्लस वी ई स्क्वायर बाई 2000, दिस इज व्हाट वी विल गेट। तो अगर मुझे एग्जिट वेलोसिटी निकालनी है तो एम डॉट एच आई माइनस एच ई, और इसको मैं कैपिटल एच आई माइनस कैपिटल एच ई 2000 ये मेरी आ गई एग्जिट वेलोसिटी, ओके। अब डिफ्यूजन का काम क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज करना, और वेलोसिटी होती है डिक्रीज। तो इसमें मैं क्या कह सकता हूं कि वेलोसिटी डिक्रीज होती है, यानी कि एग्जिट वेलोसिटी इज मच लेस देन इनलेट वेलोसिटी। तो यहां पे मैं एग्जिट वेलोसिटी नेगलेक्ट कर सकता हूं, बाकी ऑल एजम्पशंस आर सेम, ऑल एजम्पशंस आर सेम, दिस इज वैलिड इन दिस एज वेल, ओके। तो अब मैं अगर लगाऊंगा इसे तो मेरे पास क्या आएगा, डिफ्यूजर के लिए
भाई एम डॉट एच आई प्लस वी आई स्क्वायर बाई 2000 इज इक्वल्स टू एम डॉट एच ई। तो अब वी आई मेरे पास आ जाएगा 2000 एच ई माइनस एच आई अंडर रूट। दिस इज हाउ यू कैन कैलकुलेट द वेलोसिटी। तो ये सब एप्लीकेशंस हैं आपकी, दीज आर ऑल एप्लीकेशंस ऑफ स्टडी फ्लो। और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, एक्चुअली मैंने कवर नहीं की है, थ्रोटलिंग वॉल्व हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारी, सिंपल हीट एक्सचेंजर, बॉयलर एवोपरेटर में सिंपल हीट एक्सचेंजर भी है, देयर यू कैन अप्लाई। भाई जहां भी ओपन सिस्टम है और स्टडी फ्लो है यू कैन यूज दिस, अनस्टडी में यू कैनॉट यूज दिस। जहां भी मास चेंज हो रहा है सिस्टम के अंदर यू कैनॉट यूज दिस इक्वेशन, या एनर्जी चेंज हो रही है सिस्टम के अंदर, ठीक है। चलो आई होप वी आर गुड हेयर, सो थैंक यू वेरी मच। आई विल आस्क यू टू अगेन ज्वाइन माई टेलीग्राम चैनल, ओके, फॉर एनी डाउट्स इन हीट ट्रांसफर और बेसिक एंड अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स। ओके, सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू वेरी मच।